Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Acha ji, to start with, I'm going to ask you a question which is might seem strange, but I want you to focus on my words. Sawal ye hai, aap mein se kitne log apni zindagi mein jaan boojh ke nakam hone ki koshish kar rahe hain? How many of you are trying to be an utter failure in your life deliberately? Raise your hands. Yeah, but utter failure can be in some portion, but not total failure, right? In some dimension. But deliberately, are you trying to be a deliberate failure? Whatever is the definition in your mind, I'm just asking you. You are trying to be a deliberate failure in your life. So, can you explain how? Everybody wanted me to be a speaker. And I don't want myself to be a speaker. So, you're not failing yourself in your opinion, maybe in somebody else's opinion then. You know, I have asked this question to many people. Har dafa log ye kehte hain, nahi nahi, main to, I am trying to be a successful person. Now, there is an implication, or wo implication ye hai, ki if you are not trying to be a failure, you are trying to be a successful person, this means that you know what success is. So, I want you to think what success is for you, because your criteria for success might be different from mine. But at least we all have one, because we are not trying to be an utter failure. Now, I don't want you to think in big terms, Allah khush ho jaye, main mutmain ho jaun. The question is, what will make you happy? What will make you satisfied? Jiske liye hamari zindagi ki tag o dau hai. I want you to think this thing. Maybe one, two, three things in your mind. What is your criteria for success in life? Just think about it. Batana bhi hai? Nahin, just think. Now, here I want to challenge you. And the challenge is that whatever your criteria may be, and I don't want you to reveal that, it will fall into four categories. And these categories are, number one, security. Number two is fulfillment. Number three is power, and number four is harmony. So I want you to reflect what you thought 2 minutes ago, your criteria for success, and challenge me if it falls outside these four categories. I think all human aspirations fall into these categories, and in this order also. For example, money might be a criteria. Why do you need money? It makes you secure. Maybe it makes you happy. It gives you power. Harmony means that you don't want conflict in your life. You want peace. So all human aspirations are basically fall in these four categories. What is important to understand that all these categories are an attribute of human intent. All human endeavors are to achieve these four categories, because this is what generally we call as success. But what I'm saying is that this is a function of your intent. Now, I'm going to prove this thing. Now, first of all, we have to understand how does human intent works. इंसान की जो नीयत है वो सिर्फ दो तरह से काम करती है. मैं जब भी किसी आदमी से मामला करता हूं, ईदर माई इंटेंट इज टू गिव समथिंग और टू टेक समथिंग. तीसरी कोई चीज नहीं होती. आपके जहन में है कोई तीसरी चीज? जब भी मैं किसी से मामला करूंगा तो ईदर आई एम ट्राइंग टू गिव समथिंग टू दैट पर्सन और आई वॉन्ट टू टेक समथिंग फ्रॉम दैट पर्सन. समटाइम्स पीपल डू से टू मी कि व्हाट इज गिव टू टेक. ऑफकोर्स व्हेन आई गिव टू टेक माई फोकस इज ऑन व्हाट टेक. So, intent only functions in two ways. The first way is to give, or the second way is to take. Now, there are certain implications of how our intent functions vis-a-vis the other. Because we don't exist alone in this world. Now, I just want you to focus. If this is me, and I call myself as self, where is the other vis-a-vis me? Around me. So I am actually encapsulated by the totality of the
other. If you see numerically, I am one and they are many, rather infinity. So, हमारा जो existence के साथ ताल्लुक है वो one to infinity का है, क्योंकि इसमें सिर्फ इंसान शामिल नहीं है. Other is totality of the other. Everything other than me is other. Now, I ask you, when we came in this world, what did we bring with us? क्या था हमारे पास? कुछ भी नहीं था, खाली हाथ भी था. So, आज तक जो कुछ I have got vis-a-vis self and other, वो कहां से कहां move किया? So, whatever I get actually moves from other towards self. Is that true? And whatever I give moves from where to where? From self to others. Now, the question is, who controls what I get? Kya khayal aapka? Who controls what I get? Is that true? Dunyavi lihaz se. कौन सी दुनिया में रहते हैं सर आप? मैं जो अपने लिए हासिल किया है, ठीक है, वो मैंने चाहा तो हासिल किया था. हाँ, आपने उसके लिए कोशिश की है, मगर इख्तियार किसका था? लेट्स से आप मेरे बॉस हैं, मैं आपका सबॉर्डिनेट हूँ, मैं बहुत ज्यादा मेहनत करता हूँ, इन द एंड मेरी प्रमोशन किसके हाथ में, आपके या मेरे? आप अदर है ना, और मैं सेल्फ हूँ. सो देर इज अ रिलेशनशिप, बट द फाइनल कॉल लाइज विथ यू. देखे ना, वो एक अगर आप वर्क करेंगे तो प्रमोशन का होगा. आपको कुछ उसके अगेंस्ट करके देना है तो आप करेंगे. क्या आपको जिंदगी में बहुत सारी चीजें ऐसी नहीं मिल गई जो इनके बारे में कभी आपने तसव्वुर भी नहीं किया था कि आपको चाहिए, और वो भी मिल गई? फॉर एग्जांपल, मेरा जो हाथ है ये मैंने डिजाइन करवाया था किसी से, ऑर्डर किया था. ये तो बंदा जब उस वक्त आया था तब आया था ना, उस वक्त तो कुछ चीजें डिफॉल्ट थी ना उस वक्त. चलो बस ठीक है, उसके बाद भी बहुत सारी ऐसी चीजें जो थी, जब पैदा हुए थे तो जो आपको दूध पिलाया गया था वो आपने क्या मांगा था या दिया था किसी ने? कहते हैं जब रोते हैं तभी दूध मिलता है. माय रोए बगैर भी दे देती. यू अंडरस्टैंड दिस थिंग, कि आज तक जितनी भी चीजें मेरे पास आई हैं उसका फाइनल कॉल किसके पास था? मेरे पास नहीं था, अदर्स के पास था. सो द कंट्रोल ऑफ व्हाट आई गेट डजंट लाई विद मी, इट लाइज विद अदर्स. व्हाट एवर आई गिव आई कंट्रोल दैट थिंग 24/7. Is that true or not? और बिल गेट्स साहब, लोगों को मालूम है कि उन पर काफी दफा फाइन भी हुआ है कि वो उनकी कंपेटिटिव प्रैक्टिसेस जो थी वो अबव बोर्ड नहीं थी. उनको फाइन हुआ है इस चीज पर कि उन्होंने आगे अपनी कामयाबी की खातिर दूसरों की टांगे खींची हैं, और ये डॉक्यूमेंटेड फैक्ट है दैट माइक्रोसॉफ्ट हैज बीन फाइंड फॉर अनफेयर मीन्स इन कॉम्पिटिशन. अब $50 अरब से ज्यादा की जब जायदाद आ गई तो उनको ये पता चला कि ये जो चीज है ये उससे नहीं मिलती जो दूसरे से मेरी तरफ आती है, ये किससे मिलती है? जो मुझसे दूसरे की तरफ जाती है. सो आपकी जो फुलफिलमेंट है उसका ताल्लुक इससे नहीं है कि आप दूसरा आपको क्या दे रहा है. आपकी फुलफिलमेंट का ताल्लुक इस चीज से है कि आप दूसरों के लिए क्या कर रहे हैं. मैं आपको चैलेंज करता हूं, बिल गेट्स को छोड़ दीजिए, आप अपनी जिंदगी पर नजर दौड़ाइए. आपकी जिंदगी का बेहतरीन लम्हा वो होगा जिसमें आपने किसी की मदद की होगी बिल्कुल गैर मशरूत तौर पर, इखलास के साथ, कंप्लीट अनकंडीशनलिटी के साथ. शायद आप उस बंदे को जानते भी नहीं थे, और उस वक्त जो आपके दिल की कैफियत होगी, मन की कैफियत होगी, वो आप बयान नहीं कर सकते. ये हम सबको ये मालूम है कि हमारी फुलफिलमेंट का ताल्लुक इस चीज से है, नॉट वॉट यू गेट फ्रॉम अदर्स बट वॉट यू डू फॉर अदर्स. Now, the moment I say that I don't want Salman's phone, can he manipulate me now? So, he is not dangerous for me anymore. At the same time, I am not dangerous for him because I don't want his phone. So, ab kya hua? Ki wo jo fundamentally ek dusre ke liye hum dangerous the, jab maine ye faisla kiya ki mujhe tumse kuch nahi chahiye, maine wo sari situation hi badal di. Ab we are at peace with each other. That's what you called हार्मनी. ये जो असूल है, ये दुनिया में जितने बड़े लोग हैं उन सबको यह असूल मालूम था. हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी यह असूल मालूम था, क्या क्या ज्यादती नहीं हुई थी उनके साथ.
और उसका सब का बेसिस क्या था, जरिया क्या था, कॉज क्या था, उनके भाई. मगर जब उनके भाई उनके सामने मांगने की पोजीशन में आए तो उन्होंने क्या किया. आप फतेह मक्का की मिसाल ले लीजिए, रीसेंट हिस्ट्री में नेल्सन मंडेला की मिसाल है साउथ अफ्रीका के अंदर, कि वो कंट्री जो थी बिल्कुल सिविल वॉर की तरफ जा रही थी, मगर उस बंदे ने कहा क्या कहा कि यार ठीक है मैं 27 साल तक काले पानी में बंध रहा हूं रॉबन आइलैंड में, मगर यक तरफा तौर पर उसने माफ कर दिया और उसकी वजह से क्या हुआ, वो सिविल वॉर जो है वो खत्म हो गया. अगर पिछली शीट पर चलिए तो मैंने दावा क्या किया था, मैंने दावा यह किया था कि आपका जो भी क्राइटेरिया है सक्सेस का वो इन चार कैटेगरीज में फॉल करता है. और मैंने ये कहा था कि दिस इज द फंक्शन ऑफ योर इंटेंट, एन एट्रीब्यूट ऑफ योर इंटेंट, हाउ योर इंटेंट वर्क्स. और इस डायग्राम में अगर आप गौर से देखें तो ये चारों चीजें किस साइड पर हैं, ऑन द साइड ऑफ इंटेंट टू टेक और ऑन द साइड ऑफ इंटेंट टू गिव. सो इसका नतीजा क्या निकला कि अगर आप जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो आपका तवज्जो किस चीज पर होनी चाहिए कि इन हालात में मैं क्या कर सकता हूं. शिकायत नहीं करनी, क्योंकि जो शख्स शिकायत करता है वो बेसिकली क्या है, विक्टिम है. ये बंदा जो है ये डिनायल में नहीं है, इसको पता है कि हालात खराब है, मगर इसका फोकस क्या है कि अब मुझे क्या करना चाहिए. ये कौन है, अगर आप पाकिस्तान के आजकल के हालात देखें तो आपके ख्याल में हमारा माइंडसेट क्या है, ये वाला ये वाला, हमारे क्या हम हमारी सोच क्या है इस वक्त कि जी हुकूमत को क्या करना है, हमारे लीडरों को क्या करना है. तो ये माइंडसेट किसका है, विक्टिम का. और ये विक्टिम का जो माइंडसेट इसके नतीजे देखिए, जुलूस निकलता है वो पब्लिक प्रॉपर्टी, गरीब आदमी की मोटरसाइकिल, गरीब आदमी का रक्षा चला देते हैं, अपने गुस्से का जाहिर करते हैं और वो कहते हैं जी हमारा तो कोई कसूर नहीं, कसूर किसका है, हुकूमत का, क्योंकि हुकूमत बहुत बुरी है तो इसलिए हम जो कुछ मर्जी करें वो क्या है, जायज. ये है विक्टिम माइंडसेट. मास्टर का माइंडसेट क्या है कि यार ठीक है हालात बहुत खराब है, मुझे क्या करना है इस वक्त. सर दिस इज नॉट अबाउट मेकिंग पीपल हीरो. लोग में से कहते हैं फाखर साहब आप तो लोगों को हीरो बनाने की कोशिश करें. नो, आई एम नॉट हेयर टू मेक यू हीरो. यू सेड दैट यू वांट टू बी सक्सेसफुल. यू सेड दैट सक्सेस इज इन दीज फोर थिंग्स, दीज फोर कैटेगरीज. बट देन अंडरस्टैंड दिस थिंग दैट सक्सेस इज एक्चुअली अ फंक्शन ऑफ योर इंटेंट एंड स्पेसिफिकली इंटेंट टू गिव. अब हमारे इंसान का मसला पता क्या है, इंसान ये चाहता है कि इंटेंट तो ये वाली और रिजल्ट ये निकला है. इस पर मैं आपको एक लतीफा सुना देता हूं और उस लतीफे पर हम बात खत्म कर देंगे, ठीक है. लतीफा ये है कि हमारे कजन साहब जो है उनका नाम है जीशान, वो हैं बड़े लाइक, उन्होंने की हुई है PhD इन कंप्यूटर साइंस फ्रॉम MIT और उसके साथ उन्होंने हार्वर्ड के मेडिकल स्कूल से की हुई है डॉक्टरी. यूनिक कम्बिनेशन है, दुनिया में बहुत कम करते हैं लोग. कद उनका है 6'3", तो जब उनकी शादी का मसला पड़ा तो काफ़ी हमारी चची परेशान हुई और वो लड़कियां ढूंढ रही थी तो उनको कोई लड़की पसंद ही नहीं आती थी, क्योंकि उनका बेटा माशाल्लाह इतना एलिजिबल बैचलर. तो उन्होंने अपने बेटे से ये कहा कि तुम ऐसा करो तुम खुद ही पसंद कर लो, जहाँ कहोगे वहाँ तुम्हारी शादी कर देंगे हम. तो वो बेटे ने अपनी माँ से कहा कि अम्मा यू चूज एंड यू सफ़र, कि आप अपनी बहू खुद ढूंढें क्योंकि बाद में आपने लड़ाई उसके साथ खुद ही करनी है. सो यू चूज एंड यू सफर. अब मैं आपके खिलाफ अर्ज करता हूं कि वो यू चूज एंड यू सफर हमारी जिंदगी के अंदर बहुत जगह जो है ना एप्लीकेबल है और वो यहां भी एप्लीकेबल है कि अगर मैं अपनी नीयत ये चूज करता हूं तो उसका रिजल्ट क्या निकलेगा, और अगर मैं ये नीयत ये चूज करता हूं तो उसका रिजल्ट क्या निकलेगा. इस डायग्राम का फायदा यह है कि आप अपनी जिंदगी पर इसको अप्लाई करें और फिर सोचिए कि आपकी जिंदगी में यह कितना रेलेवेंट है. और मेरा दावा है, दावा छोड़िए, मेरी ये गुजारिश है कि जितना ज्यादा आप इसको अप्लाई करेंगे उतना आप अपनी जिंदगी को समझेंगे कि आप वीक क्यों हैं, आप इनसिक्योर क्यों फील कर रहे हैं, आपके लोगों से लड़ाई क्यों है, आप मुतमईन क्यों नहीं हैं अपनी जिंदगी से. थैंक यू वेरी मच.